the Varka beach from the Betalbatim side, and this is the Kolva circle here. If you go straight that way where the truck is going, that road goes to the Kolva beach. And if you all take this left turn, so the straight road that you all saw where the truck was going, that road goes to the Kolva beach. And from there, if you all take a left turn, that road goes to the Benavli beach, the Varka beach, and the other beaches which are there, like the Cape Lucy and all. So we have already taken the left turn and now we are on our way. We have reached here on the Varka beach. So like right at the entrance you'll have this changing rooms if you all are like swimming and want to change. And there's also this one ice cream cart. And now we are going inside the bay on the beach. So we just parked our scooter here at the parking. So there's a small pool bridge made to bridge the beach. We are finally here on the beach. Right hand side of this beach is the of the Varka beach is the Benavli beach, and on the left hand side is the Fatarat beach and the Kevlosim beach. So let's walk towards the Fatarat beach right now. Okay, so let's go. So the Varka beach is like it's not that big, it's small. There's just one shack here on this beach, but all facilities are available. Like normally on the Kolva beach or the Benavli beach, you don't get to see the changing rooms. So but here on this beach, like there were changing rooms, which was like a really nice thing. And the crowd, well, there were not that many of people right now. All I could see were the locals who were enjoying themselves in the water and playing, people with their pets. So that's just how this beach is. Usually people just come here for walks and all. Well, tourists do come on this beach, but not like that many, okay? Because this beach is like still a bit, you know, offbeat, I should say. Reaching here is like very easy. You all can just Google it. But sometimes Google, you know, like it does make you cry, because sometimes it shows wrong way to this beach. It shows you all the way to the Fatarat beach. Okay, so if you'll get confused by Google Maps, don't hesitate to ask the locals. They will easily help you. Okay, so that's how y'all can reach here. So now I'm walking towards the Fatarat beach. Okay, and this beach is like really very nice, calm, okay? Not
एंड उस तरफ जो है स्पोर्ट यू नो पैराग्लाइडिंग वगैरह हो रही है इस पर। इस वारका बीच पर तो वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी कुछ नहीं है, ठीक है। तो अगर आपको वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी करनी है देन यू कैन ऑप्ट फॉर कोलवा बीच और दी बनौलिम बीच, कि वहाँ पे मतलब मेजरली होती है वहाँ पे वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी, ठीक है। एंड इस वक्त जो है सनसेट हो रहा है, इसकी वजह से ना देखिए आप मतलब जी धीरे तेज है पानी का फ्लो भी बहुत सारा है। एंड यहाँ पर देखिए गर्मी है तो ये लोग अपना बफेलो उसको भी यहाँ पे नहलाने लेके आते हैं। आई एम नॉट श्योर अगर ये सब अलाउड है या नहीं, ठीक है। और ये इस वक्त का जो है पूरे बीच का व्यू है, हम लोग जब आए थे यहाँ पे तब इतना क्राउड नहीं था इस बीच पे वर्गा बीच पे, बट अभी आप देख सकते हैं बहुत सारे लोग आ चुके हैं यहाँ पे, है ना। और देखिए सनसेट भी हो चुका है, सन सनसेट कैसे चला गया। बहुत ही पास में है, एंड अगर आप स्कूटर से या कार से नहीं जाना चाहते देन यू कैन जस्ट वॉक अलोंग द बीच एंड यू विल रिच एनी बीच यू ऑल वांट टू, क्योंकि कोलवा बीच बिनौलिम बीच ये सारे लाइन से आते हैं सारे बीचेस। तो आप वैसा भी कर सकते हो अगर आपको चलने का शौक है, मतलब आपको अच्छा लगता है ऐसे यू नो एनवायरमेंट में चलना वगैरह, बट दोपहर के वक्त में मत कीजिएगा ये सब। यू ऑल कैन ईदर डू वॉकिंग ऑन दिस बीच इन द मॉर्निंग या फिर ड्यूरिंग सनसेट आवर्स, ठीक है, जब धूप कम हो एंड हवा ज़्यादा हो। इस बार तो यहाँ का मौसम ऐसा है कि जैसे यू नो 7 बजे ही धूप निकल आती है एंड थोड़ी देर धूप रहती है एंड देन थोड़ी देर बाद क्लाउडी हो जाता है, फिर से धूप आ जाती है, ऐसा मौसम हो रखा है इस वक्त यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है गोवा में ह्यूमिडिटी सबको पता है बहुत होती है, बट यहाँ पे ना इतनी गर्मी लगती नहीं है क्योंकि यहाँ पे जो है हवा जो है ठंडी चलती है, अनलाइक अदर प्लेसेस। वहाँ पे ना गर्मी में गर्म हवा आती है, लाइक व्हाट पीपल कॉल लू, लू चलती है। यहाँ पे वो सब नहीं है, तो यहाँ का मौसम जो है इसके लिए समर्स के लिए अच्छा होता है एंड बहुत लोग यहाँ पे समर्स में आना प्रिफर करते हैं उसकी वजह से, तो यही है। एंड आज का जो ये बीच पे आना जो था ये एक्चुअली प्लान्ड नहीं था कुछ भी, हमने बस मतलब हम कहीं और जाने वाले थे बट टाइम की वजह से हम लोग नहीं कर पाए। तो जैसे कि यू नो बेतलबातिम बीच वगैरह जो है बीचेस, बेतलबातिम बीच हो गया, मजोरटा बीच हो गया, वहाँ पे जैसे ऐसे यू नो बीच के साथ साथ ऐसा ना पूरा झाड़ों की रो है, यहाँ पे भी वैसा ही है। तो अभी जो है मैं पतरा बीच के काफ़ी नज़दीक आ चुकी हूँ, वहाँ पे आप देख सकते हैं सारे शैक दिख रहे हैं वहाँ के। तो मैं अभी जो है यहाँ से वापस जा रही हूँ टूवर्ड द्वारका बीच, है ना। एंड आप सामने देखिए कितने प्यारे पहाड़ हैं सारे, राइट। तो वो जो है आपको अगर दूसरे बीचेस पे जाना है ना तो वो पहाड़ और नज़दीक होते जाएंगे, लाइक यू नो काबेराम बीच, दिकोला बीच एंड ऑल दैट, दोज बीचेस आर डाउन देयर साउथ, है ना। तो चलिए अभी वापस चलते हैं।